والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين صدق الله المولانا العظيم اس سے پہلی جو آیتیں آئی آیت نمبر 44 اور 45 اس میں یہ بیان آیا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے تورات کو نازل فرمایا اور اس تورات میں ہدایت ہے اور نور ہے اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے بنی اسرائیل میں وہ سب کے سب حضرات اسی تورات کے مطابق فیصلے کرتے تھے لوگوں کے درمیان یہود کے درمیان اور ان میں جو مشائخ تھے بزرگان دین وہ بھی اسی تورات کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلے کرتے تھے والاحبار اور جو علماء تھے وہ بھی اسی کے مطابق فیصلے کرتے تھے غلط فیصلے نہیں کرتے تھے متقی اور پرہیزگار تھے اس کی وجہ اللہ تعالیٰ نے فرمائی دو وجہ ہیں ایک تو یہ ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی کتاب تورات کی حفاظت کی ذمہ داری ان کو ڈالی گئی تھی کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری تمہارے ذمہ ہے اس کی حفاظت کر لو اور ایک تو یہ ہے کہ کتاب کی حفاظت ہو جائے کتاب ضائع نہ ہو جائے یہ تو ہے ہی دوسرا یہ ہے کہ جو اس کے اندر احکامات ہے امت کو اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے ترغیب دینی ہے ورنہ تو کتاب تو رہے گی الماری میں اور سب لوگ اس کے خلاف کرتے ہوں گے تب بھی تو یہی کہا جائے گا بھائی کتاب تو اس کا تو کوئی حکم ہی نہیں مانا جاتا ہے وکانو علیہ شہدا اور اس کے گواہ بھی تھے ان کو معلوم تھا کہ ہم سے یہ وعدہ لیا گیا تھا اس لیے جو اس کے بعد لوگ آئے جنہوں نے تورات کو بدلنا شروع کر دیا تو ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا تھا کہ لوگوں سے مت ڈرو صرف مجھ سے ڈرو مطلب یہ ہے کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ سے دریافت کریں گے تو صاف بات کہہ دو کہ ہاں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں لوگوں کو دھوکہ مت دو حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا مسلمانوں نے کہ کیا یہودی پہچانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہا ہاں پہچانتے ہیں کیا پہچانتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہیں بالکل پہچانتے ہیں اچھا قرآن پاک میں فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم کہ یہود حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں یعنی کہا اپنے اولاد کو پہچانتے ہیں بیٹا کا لفظ آیا سوال اس کا کیا مطلب ہے جیسے بیٹوں کو پہچانتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اہل عرب جو ہے یہ بیٹوں کو زیادہ پسند کرتے تھے بیٹا ساتھ رہتا تھا کہیں دعوت میں گئے تو بیٹا ساتھ ہے کہیں سفر میں گئے تو بیٹا ساتھ ہے کہیں اور کہیں ٹہلنے گئے تو بیٹا ساتھ ہے بیٹیاں تو اکثر بیشتر تو گھروں ایک اندر رہتی تھی بیٹے زیادہ پیارے بھی تھے ان کو اور بیٹا چونکہ ہر وقت نگاہوں میں رہتا ہے اسے بیٹی کے مقابلے میں بیٹا زیادہ ذہن میں رہتا ہے پھر بیٹی شادی اس کی ہو جاتی ہے دوسری جگہ چلی جاتی ہے تو بیٹا تو پھر بھی گھر میں ہی رہتا ہے تو قرآن پاک نے فرمایا جیسا ہی اپنے بیٹوں کو پہچانتے کہ یہ میرا بیٹا ہے پہچاننے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی آہٹ اس کا کھنکھارنا اس کی معمولی حرکتیں اس کا چلنا ہر چیز نشست و برخاست انہیں چھائے تائیں گرائے تائیں شمپرز نون آسی یوز پاکن پھلائی
उनके चलने से पता चलता है कि ये मेरा बेटा है, ऐसा गहरा ताल्लुक होता है, पहचानने में कोई दुश्वारी नहीं। तो कुरान पाक ने फरमाया कि यहूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। तो उनसे पूछा गया, क्या आप वाकई अल्लाह के नबी को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम ने जवाब वापस मंगाया, फरमाया उससे ज्यादा। क्या उससे ज्यादा? यहूद पहचानते हैं अल्लाह के नबी को। फरमाया उससे ज्यादा क्या मतलब है? कहा कि अपने बेटे के बारे में तो शैतान वसवसा भी डाल सकता है कि शायद ये तेरा बेटा न हो, कि बीवी ने खयानत की है, बेटा तो और किसी का हो, उसने खयानत की है, गुनाह किया है, तो आप समझते मेरा बेटा है क्योंकि तुम्हारे घर में पैदा हुआ। बेटे के बारे में तो कुछ न कुछ तो वसवसा आ सकता है, शायद मेरा बेटा न हो, मसलन शक्ल मिलती जुलती नहीं है, और कोई चीज है, और किसी का मिलती जुलती है, लेकिन अल्लाह के नबी सुम के पहचानने में इतना शुभा भी नहीं जितना शुभा अपने बेटों के पास हो सकता है। अच्छा इतना पहचानते हैं? बिल्कुल इतना पहचानते हैं पूरी एकदम। कहा क्यों? कहा कि तौरात में सारी अलामतें लिखी हुई हैं और जो हमने अपने बड़ों से सुनी है, सुनते चले आए हैं कि अल्लाह के नबी सब ऐसे होंगे और ऐसे होंगे और ऐसे होंगे, उस वजह से पहचानना बिल्कुल मुश्किल नहीं है, 100% पहचानते हैं। और खुद अपना वाकया नकल कर लेते हैं कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा तशरीफ लाए, मैं उस वक्त अपने बाग में काम कर रहा था, तो इतने में इत्तला आई कि मक्का शरीफ से वो बुजुर्ग तशरीफ लाए हैं जो अपने को नबी कहते हैं। ये तो मामूली बात तो नहीं थी, ये तो बहुत बड़ी बात थी, और ये तो आलिम थे। आवाम को तो छोड़ दीजिए, आवाम तो अपने काम में लगे रहते हैं भाई, अगर यहां कोई बुजुर्ग आए किसी मुल्क से तो बताइए जो दीनदार तबका होगा सब काम छोड़ छाड़ के वहां जाएंगे नहीं जाएंगे? आवाम की तो बात नहीं, आवाम तो जानते ही नहीं कौन आया था, लेकिन जिनको मालूम है कि इतने बड़े आलिम आए हैं और फला मुल्क से आए तो फौरन जाएंगे मिलने के लिए। अब्दुल्लाह इब्न सलाम फरमाते हैं मैं फौरन गया मुलाकात के लिए कि मैं देखूंगा कि कौन है, क्या है, किस तरह है। नबूवत का दावा कोई मामूली नहीं है, और फिर आखिरी ने भी फिर मदीना तैयबा में आए हैं और आए हैं मक्का शरीफ से, तो मैं फौरन गया मिलने के लिए, देख लूंगा कौन है क्या है, एक अंदाजा हो जाएगा। मैं वहां पहुंचा, अंदर दाखिल हुआ, मैंने मालूम कर लिया कि कौन साहब आए हैं जो अपने आप को नबी कहते हैं। तो लोगों ने मुझे बताया फलां साहब हैं। तो कहा कि जब मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक की तरफ नजर डाल दी तो मेरे दिल ने गवाही दे दी कि ये वही नबी है। यानी अभी मैंने कोई सवाल नहीं किया, अभी कोई निशस्त बर्खास्त नहीं हुई, सिर्फ जो मैं पहले देखा, देखते ही मेरे दिल ने कहा ये तो वही नबी है। हालांकि किताबों में तो लिखा रहता है, तो जाहिर सी बात है किताबें तो किताबों में कितना ही लिखा हुआ, लेकिन प्रैक्टिकल ये कहते हो तो चलेगा ये वही है, एक जैसे पता नहीं कितने होंगे, लेकिन दिल ने गवाही दी। फिर खुद फरमाते हैं कि उसकी एक वजह यह है कि जो अनवारात मैंने अल्लाह के नबी के चेहरे में देखे, उसकी वजह से मैंने समझ लिया कि ये तो अल्लाह के नबी हैं। बाकी अलामते चाहे अब मैं तलाश करने की मुझे अब कोई गोया जरूरत नहीं है, ऐसे अनवारात कि मैंने देखे भी नहीं थे, मैंने सोचा कि तो वाकई अल्लाह के नबी होंगे। क्यों? अगर ये अल्लाह के नबी न होते वैसे ही ऐलान कर लेते कि हम अल्लाह के नबी हैं। इसलिए बहुत सारे लोगों ने नबूवत के दावे भी किए, वो तो आगे आएगा तफसील के साथ। तो अगर ये भी उनमें एक होते तो ऐसी रौनक और ऐसा नहीं होता इनके अनवारात बरकात। बहरहाल फिर मैं वहां बैठा, आप खामोश थे उस वक्त। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहला कलाम किया वो कलाम हदीस की किताबों में है। उस कलाम को सुनकर उनकी हैरत और बढ़ गई, उनकी हैरत और बढ़ गई। बाज़ मरतबा तो आदमी हसीन जमील होता है, लेकिन जब कलाम कर लेता है तो कलाम से पता चलता है कि भाई ये तो पढ़ा हुआ लिखा हुआ नहीं है, या फजात तो बलागत इसके कलाम में नहीं है। तो बाज लोग कुछ होते हैं जो हसीन जमील ज्यादा नहीं है लेकिन फसीह बलीग होते हैं, एक चीज मुतासिर करती है दूसरी चीज मुतासिर नहीं करती है। तो कहा सबसे पहले तो मैं आपकी सूरत मुबारक को देखकर मुतासिर हुआ, उसके बाद जो मैंने कलाम किया अल्लाह अकबर का, उस कलाम ने मुझे और ज्यादा मुतासिर कर दिया। कलाम क्या था?
लोगों को बताना था कि लोगों सलाम किया करो, गुरबा वगैरह को खाना खिलाया करो, और मौका मिले तो रात को नमाज पढ़ लो, इंशाल्लाह जन्नत मिलेगी। जाहिर सी बात है, ये तो एक सीधा साधा एक इबारत है, लेकिन आपने इबारत को कैसे अदा किया? फरमाया या अय्युन्नास अफशु सलाम वातिमु तआम वसलुल अरहाम वसल्लु बिललैल वन्नास नयाम तदखुलुल जन्नत बिसलाम। ये वो रिवायत है जो सबसे पहले हजरत अब्दुल्लाह ने सलाम ने सुनी है अल्लाह के नबी संग जबान मुबारक से। ये कलाम सुनकर तो मेरी हैरत की कोई इंतहा नहीं रही, ऐसा पॉसिबल कलाम, ये तो वैसे निकाला अल्लाह के नबी से। ये नहीं कि आप तैयारी करके आए थे और पूरी जो है वो आपने किसी कागज पर लिखा हुआ था और बहुत सोच समझ के अल्फाज को इस तरह से आपने बिठाया था, जैसे शायर लोग कहीं आते हैं कि भाई आज फुलाज का मुशायरा है, लोग अपना अपना कलाम पेश कर लेंगे, किसी ने 8 महीने 8 दिन पहले तैयारी कर रखी, किसी ने 1 महीने पहले तैयारी कर रखी। यहां भी बहुत सारी जगहों पर वो तकारीर किए जाते हैं, वो लिख के लाते हैं, वो लिख के लाते हैं उस अंदाज से ताकि कलाम जो है जरा मजबूत से मजबूत बन जाए। और वो क्या क्या करते हैं, तैयारियां तो वायरल होती है, हत्या कि स्कूलों में भी जो पढ़ाने के लिए आते हैं असातिज़ा, वो भी प्रिपरेशन करके आते हैं कि हमको इस तरह ये बयान करना है और ये बयान करेंगे, कुछ किताबें भी और देख लेते हैं, कुछ पहले से अपने जहन में होता है, ये होता है। लेकिन अल्लाह के नबी सब को तो ये तो अचानक एक बात आई और आपने एक हुक्म दे दिया उम्मत को, तो ये फरमाया या अय्युन्नास अफशु सलाम, लोगो सलाम फैलाओ। इस हदीस की इसकी वजावजात नहीं करनी है, सिर्फ अल्फाज देखिए कैसे, वातिमु तआम लोगों को खाना खिलाओ, वसलुल अरहाम आपस में रिश्तों को जोड़ो तोड़ो मत, वसल्लु बिललैल वन्नास नयाम नमाजें पढ़ो उस वक्त जब लोग सोए हुए हों। क्या हों? लोग रातों को सोते हैं, तुम नमाज पढ़ लो अल्लाह अकबर करके, फिर होगा क्या, तदखुलुल जन्नत बिसलाम, तुम बगैर हिसाब के जन्नत में जाओगे, बगैर हिसाब के बिसलाम का माने सलामती के साथ जाओगे जन्नत में। अब देखिए कैसा कलाम है, हम लोगों को पता नहीं चलेगा, ये तो हैरानगी हुई हजरत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम को, ऐसा कलाम। तो फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते थे अपने औलाद से ज्यादा, तो ये फरमाया कि तुम डरो अल्लाह से, लोगों से मत डरो कि अगर हमने साफ बात बता दी तो सारे के सारे लोग तो चले जाएंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ, फिर हमारा जेब कौन भर लेगा, तो दावत कौन करेगा हमारी, इसलिए फरमाया ऐसा मत कर लो। ये फरमाया वला तश्तरू भी आया थी समन कलीला, मेरी आयतों को थोड़े पैसों के बदले में मत बेचो, यानी गलत फतवे मत दे दो, तौरात की इबारत को बदल के पेश मत कर लो, अवाम जो मसला आपसे पूछे उसको साफ बता दो। अवाम क्या पूछते थे, एक तो मसाइल है फिकी मसाइल तो अलग मसला है, अवाम खास तौर से उस जमाने में रसूलुल्लाह के बारे में पूछते थे, उलमा के पास आते थे, इधर से देखते थे ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोग ईमान कबूल कर रहे हैं, ये अपने उलमा से पूछते थे कि हजरत ये बताइए कि ये साहब वही हैं या दूसरे हैं, अगर ये वही हैं तो हम ईमान कबूल कर लेंगे, अगर दूसरे हैं तो ईमान कबूल नहीं करेंगे, इंतजार करेंगे जब वो आ जाएंगे, क्योंकि सबको इंतजार था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आखिरी नबी आखिरी जमान आएंगे। तो ये लोग किताब को देख देख के कहते थे कि ये वो नहीं है ये वो, हालांकि थे तो यही, ये मालूम था ये वही है। तो अगर वो पूछते हैं अच्छा उनकी सिफात क्या है, तो ऐसी सिफात बयान करते थे जो अल्लाह के नबी सम के सिफात के अलावा है। मसलन वो लोग पूछते थे उनका कद कैसा होगा, ये खाम खाम किताब के औरात को यूं उलट पुलट करते थे और यूं ही खाम खा की इबारत पढ़ लेते थे, कहते थे कि वो कद के बहुत लंबे होंगे, कद के सुनने वाले सोचते थे कि फिर तो ये वो नहीं है, इसलिए कि ये कद के ज्यादा लंबे तो नहीं है, ये तो दरमियाना कद के हैं, हर हर बात में उल्टे करते थे ताकि लोग जो है वो ईमान कबूल न करें। तो ये फरमाया कि ऐसा मत कर लो, वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फौलाइकुमुल काफिरून, जो अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक फैसला नहीं करेगा वो तो काफिर है। उसके बाद एक आयत में यह आया था 45 आयत में कि हमने बनी इसराइल के ऊपर लिख दिया था कि अगर कोई किसी को कत्ल करे कत्ल के बदले में कत्ल, अगर किसी की आंख फोड़ेगा आंख के बदले में आंख और नाक के बदले में नाक, कान के बदले में कान, दांत के बदले में दांत, ऐसे अगर कोई किसी को जख्मी करेगा तो उसको जख्मों का क्या किसास लेना है, और अगर कोई माफी कर दे तो उसके लिए कफारा बन जाएगा, उसके गुनाह माफ हो जाएंगे, और अगर कोई फैसला नहीं करेगा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक
तो ऐसे शख्स तो जालिम है। यहां तक तो बात तफसील के साथ आ गई थी। अब अल्लाह ताला आगे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हैं। चूंकि पहले तज़किरा किया मूसा अलैहिस्सलाम का, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद में जितने भी बनी इसराइल के नबी आए और जिनको निगरान बनाया गया था तौरात के, और उसी के मुताबिक फैसला करने का हुक्म दिया गया था। आगे उसी सिलसिले की कड़ी है, वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। फर्क सिर्फ इतना यह है कि उससे पहले जो नबी आए थे उनको कोई नई किताब नहीं मिली थी, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ने एक नई किताब दे दी। तौरात और इंजील के दरमियान में फर्क है क्या? तौरात के अंदर अहकाम ज्यादा थे, इंजील में ज्यादा अहकाम नहीं थे। इंजील तो गैर फजाइल आमाल के कबील से थी। कैसे? जैसे मसाइल होते हैं ना किताबों के अंदर, दो किस्म के होते हैं भाई, ये नमाज के मसाइल, ये नमाज के फजाइल। तो फजाइल में एक तरगीब होती है। इंजील के अंदर ज्यादातर तो यही था, वाज़ नसीहत और अखलाकियात, बाकी जो मसाइल वगैरह ये ज्यादातर किसके थे? ये तौरात में ही थे। इंजील तो बिल्कुल फजाइल उसी अंदाज की थी। इसका मतलब ये नहीं कि इंजील आई और तौरात के सारे को मनसूख कर दिया, ऐसा नहीं। आगे आएगा कुरान पाक में खुद कि बाज़ चीजें जो उन्होंने उसमें गड़बड़ कर ली थी उसकी आपने तस्दीक कर ली। अलबत्ता जुज़वी तौर पर कुछ अहकामात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने तब्दीली कर ली। पहले कोई चीज हराम थी, आपने फरमाया हलाल है अब तुम्हारे लिए। पहले चीज को हलाल थी उसको हराम कर दिया आपने, ये किया आपने। तो आप इंजील लेकर आए, फरमाते वक़फ़ैना अला आसारिहिम, हमने उन अम्बिया अलैहिस्सलाम के बाद में उनके पीछे हमने भेजा ईसा अलैहिस्सलाम को। आसार यह असर की जमा, आसार के माने आते निशानात, इसीलिए किताबों में लिखता है आसार कदीमा। क्या आसार कदीमा आता है? आसार कदीमा इसलिए कहते हैं, आसार जमा का सेगा है। अरबी में एक कायदा है कि हर जमा वाहिद मुन्नस के हुक्म में होती है, जो गैर ज़बुल अकुल की जमा हो इंसानों के अलावा, इसलिए कदीमा लगाते उसके। आसार कदीमा के माने पुराने जमाने की अलामतें, पुराने जमाने की निशानात, आसार कदीमा। उनके निशान कदम पर हमने भेजा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, उनके निशान कदम पर। वह कफ़ैना, कफ़ा के माने आते हैं उनके पीछे, इसीलिए इस गुद्दी को भी अरबी में कफ़ा कहते हैं। वह कफ़ैना अला आसारिहिम, किसको भेजे? भी ईसा इब्न मरियम को, ईसा अलैहिस्सलाम को जो इब्न मरियम है। मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि मिन तौरा, तो ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, उन्होंने तौरात की तरदीद नहीं की, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, गलत किताब है इसको वो कर लो कर, नहीं। आपने फरमाया कि बिल्कुल सही किताब है, अल्लाह की भेजी हुई है, अलबत्ता तुम लोगों ने इसमें फला फला जगह गड़बड़ कर ली है, इसको दुरुस्त कर लो, ये हुक्म ऐसा नहीं है, उस हुक्म ऐसा है। तौरात वाकई अल्लाह ने आसमान से नाजिल फरमाई, उन्होंने तस्दीक की उसकी। तस्दीक तो अल्लाह के नबी सन भी की, लेकिन तस्दीक किसकी की? उस किताब की जो अल्लाह ने आसमान से भेजी थी। अब वो किताब कहाँ है ये तो आगे आ ही जाएगा। वक़फ़ैना अला आसारिहिम बईसा इब्न मरियम मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि मिन तौरा, जो उनके पास तौरात मौजूद थी उस तौरात की तस्दीक खुद ईसा अलैहिस्सलाम ने की कि हाँ बिल्कुल ये आसमानी किताब है। जाहिर सी बात है, जब किताब की तस्दीक की जाएगी तो लोग मुखालिफ क्यों हो जाएंगे? वो कहेंगे बिल्कुल ये तो अल्लाह ताला की किताब है, फिर मुखालिफ क्यों हुई है? मुखालिफ तो नहीं होना चाहिए। मुखालिफ इसलिए हुए कि ईसा अलैहिस्सलाम ने जब सही बात बता दी कि यह हुक्म तौरात में ऐसा नहीं है, यह ऐसा है, यह हुक्म बदल दिया है लोगों ने और उनके उलमा इसू ने, ये इस तरह नहीं है, इस तरह है, तो वो जो उलमा थे वो असल में मुखालिफ हो गए उस जवान के जो साफ बात बताता था। जब वो उसके मुखालिफ हो गए तो उन्होंने बादशाह का सहारा ले लिया। बादशाह से कहा कि एक नौजवान आया है, ये नहीं कहा कि वो तौरात की तस्दीक करता है, कहा वो तौरात को तो चैलेंज करता है। कहा क्या क्या? कहा तौरात में ये हुक्म है वो इसको बदल रहा है, वो कहता है कि तौरात गलत है, हालांकि उन्होंने सारी तौरात को, उन्होंने कहा था ये हुक्म तूने बदल दिया है। तो उन्होंने कान भर लिए बादशाह के इस तरह के कि ये तो हमारे तौरात को मिटाना चाहता है, ये तो हमारी यहूदियत को खत्म करना चाहता है, और ये लोगों को मौजजात दिखाता है। उन्होंने मौजजात के बदले में शौबदा का लफ्ज इस्तेमाल किया, ये तो जादूगर किस्म का आदमी है,
ये तो लोगों के चेहरों पर हाथ फेरता है तो उनकी आंखें बीना हो जाती हैं। ये तो इसके पास कोई बीमार जाता है, हाथ फेर लिया बीमार चंगा हो जाता है, तो सारे लोग इसका कलिमा पढ़ लेते हैं। अगर सूरत हाल यही रही तो सारी यहूदियत तो खाक में मिल जाएगी, कोई नहीं रहेगा, और तुम्हारी बादशाहत खतरे में है, यहाँ के बादशाह बनेगा। बादशाह ने कहा अच्छा ये सूरत हाल है, कहा यह सूरत हाल है। इसलिए बादशाह ने कहा कि तो तुम फतवा जारी कर दो, फतवा जारी कर दो ऐसे शख्स की सजा क्या होनी चाहिए। तो सारे उनके उलमा सु जमा हो गए और सवालनामा मुरतब किया और उस पर जवाब लिखे और अपने मोहरे उस पर जब्त कर ली कि जो शख्स तौरात के किसी हुक्म को के चैलेंज करेगा उसको बदल देगा तो उसकी सजा फांसी है। उसकी सजा क्या है? बादशाह के पास डाल दिया गया वो इस्तिफ्ता सवाल और जवाब। बादशाह ने पढ़ लिया कि सारे उलमा मुत्तफिक है, इसलिए बादशाह ने उसमें साइन कर लिया। तो यह हुआ वो मसला। उसके बाद तलाश शुरू हो गई ईसा अलैहिस्सलाम की, जिसका तज़किरा पहले आ चुका है। और नज़ाहिर सी बात है, अगर वो तस्दीक करते उस किताब की कर रहे थे तो लड़ाई झगड़े की बात ही क्या थी। इसलिए यह फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम ने तौरात की तस्दीक की, तौरात की मुखालफत आपने नहीं की। वो आते ना उन इंजील और हमने उनको इंजील दे दी, ये किताब का नाम है फी हुदा व नूर। देखो तौरात में भी फरमाया फी हुदा व नूर, इंजील में भी फरमाया फी हुदा व नूर, हिदायत भी और नूर भी। वह मुसद्दिक लिमा बैन यदैही, एक इससे पहले भी आए मुसद्दिक लिमा बैन यदैही, अब फिर आ रहा मुसद्दिक लिमा बैन यदैही। दोनों का क्या मतलब है? एक तो है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने तौरात की तस्दीक की, यह है इंजील ने तौरात की तस्दीक की। वह किताब ने किताब की तस्दीक की और ईसा अलैहिस्सलाम ने तौरात की तस्दीक की, तो दोनों ने तस्दीक की। ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद तस्दीक की और जो किताब उनके पास थी वो भी उसकी तस्दीक कर रही थी। इसलिए दो जगह इसको लाया, मुसद्दिक लिमा बैन यदैही मिन तौरा, आगे फिर लाया मुसद्दिक लिमा बैन यदैही मिन तौरा। फरमाते हैं कि हमने उनको तौरात दे दी, उसमें हिदायत है और नूर है, और वो तौरात खुद तस्दीक करती है। मुसद्दिक लिमा बैन यदैही मिन तौरा, जो उनके पहले से उनके पास जो तौरात मौजूद है, वह हुदा और इस तौरात में हिदायत है, वह मौइज़त लिल्मुत्तकीन और ये तौरात नसीहत है मुत्तकीन के लिए। सवाल मुत्तकीन के लिए नसीहत है, बाकियों के लिए नहीं? कहते कि हाँ, जो उस पर अमल कर लेगा तो उसके लिए तो हिदायत है, जो अमल नहीं करेगा तो उसके लिए कुछ भी नहीं। अब इसमें मसला यह है कि जो इस वक्त दुनिया में बाइबल है तो क्या वो वही किताब है जो आसमान से नाजिल हुई थी? तो जाहिर सी बात है वो किताब है नहीं। क्यों नहीं है? इस वजह से कि वो आसमानी किताब अब दुनिया में कहीं मौजूद भी नहीं, और ये इसका इकरार खुद ईसाई भी कर लेते हैं कि ये वो किताब नहीं है जो ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल हुई थी। अवलन तो जबान भी उसकी ये नहीं, क्योंकि कुछ तो अंग्रेजी में है, ज्यादा अंग्रेजी में है, और अब उसके तर्जुमे उर्दू में भी आ चुके हैं। असल किताब किस जबान में नाजिल हुई थी ये कोई तय नहीं, यानी उनके पास वो कोई नुस्खा मौजूद नहीं है। अगर ईसा अलैहिस्सलाम ही फरमाते यही है, वो चलो ट्रांसलेशन ही सही, लेकिन ये तो बाद में उनके शागिर्दों के शागिर्दों ने कुछ उनके मलफूजात जमा किए हैं, कुछ उनकी सवान हयात लिख दी। ये तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किसी का इंतकाल हो जाए, बाद में उनके शागिर्द आ जाए तो मलफूजात का एक मजमुआ लगा देंगे। तो मलफूजात के मजमुए को क्या अल्लाह ताला की किताब कह सकते हैं? अल्लाह के नबी सम के बारे में तो सीरतें इतनी लिखी गई हैं, लेकिन किसी सीरत की किताब को किसी ने आज तक तो कुरान पाक नहीं कहा। उनका मालूम है कुरान पाक अलग चीज है और सीरत की किताब अलग चीज है। सीरत में उनकी खूबियां लिखी जाती हैं, उनके इरशादात लिखे जाते हैं, हत्ता कि हदीस पाक को भी कुरान नहीं कह सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में क्या था कि बाज़ सहाबा लिखते थे हदीसें, आपने एक मौके पर मना फरमाया, फरमाया हदीसें मत लिखो, हदीसें पाबंदी लगा दी। क्यों पाबंदी लगा दी? हदीस तो लिखनी चाहिए। इस वजह से पाबंदी लगा दी, उस जमाने में सिर्फ कुरान पाक लिखा जाता था। क्या कुरान पाक के लिखने का आपने एहतमाम फरमाया? ये नहीं कि सिर्फ 100 लोगों से फरमाया तुम याद कर लो, ऐसा नहीं। बिल्कुल वही जब नाजिल होती थी उसी वक्त बगैर ताखिर के कातिब को बुलाया जाता था। कातिब आ गया, जो भी उसके पास मुहैया था, तो कातिब आ जाता था और वो लिख लेता था, और अपने सामने बिठा के आप उसको लिखवाते थे कि ये तहरीर लिखो, ये आयतें लिखो,
और फिर ये भी फरमाते थे इसको फलां सूरत में सर जोड़ देना, मसलन सूरह यासीन की आयतें हैं, सूरह रहमान की आयतें हैं, अपने सामने लिखवाते थे। और रस्मुल खत का तरीका, लिखने का तरीका खुद अल्लाह के नबी से उनको बताते थे कि बा ऐसे लिखो, लाम और मीम ऐसे लिखो, ये खुद आप लिखवाते थे। यही वजह है कि जब हजरत अबूबकर सिद्दीक के जमाने में जंग यमामा हुआ जिसमें बेशुमार हुफाज शहीद हुए सैकड़ों की तादाद में, तो हजरत उमर फारूक को फिक्र लाहक हुई अगर और एक दो जंगें ऐसी हो गई तो हुफाज तो सारे शहीद हो जाएंगे, तो कुरान पाक तो रहेगा नहीं हमारे पास। तो वाक्य लंबा लिखा है हदीस की किताबों में, बुखारी शरीफ में कई जगह वाक्य आया है। तो हजरत उमर फारूक को सबसे पहले जहन में आया, वो आए मशवरा करने के लिए, हजरत बाबा को सिद्दीक से मशवरा किया कि मेरी एक राय है कि कुरान पाक को एक जगह जमा किया जाए। उन्होंने जवाब क्या दिया, जो काम अल्लाह के नबी समझे नहीं किया वह काम हम क्यों करेंगे। उन्होंने कहा हजरत इसमें खैर ही खैर है। तो चंद दिनों के बाद शरह सदर हो गया, हजरत बाबा को सिद्दीक को भी रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो कहा ठीक है ये तो अच्छा काम है, कुरान पाक एक जगह लिखेंगे। एक जगह लिखा हुआ कहीं नहीं था, तो बुला के लाए हजरत ज़ैद बिन साबित को रजी अल्लाह तआला अन्हु। कहा ज़ैद, कहा जी, कहा कि एक काम कर रहे हैं। उन्हें कहा हजरत जो हुक्म होगा। कहा कि कुरान पाक जमा करके लाओ, जहां लोगों के पास लिखा हुआ है, किसी के पास एक सूरत, किसी के पास चार सूरतें, किसी के पास दस आयतें, एक जमा जमा करके लाओ। तो मस्जिद नबी में ऐलान हुआ, लोगों जिसके पास कुरान पाक है ले आओ। हजरत ज़ैद बिन साबित खुद फरमाते हैं जब उन्हें यह हुक्म मुझे दिया तो मैंने कहा काश ये लोग मुझे ये कहते कि ये पहाड़ यहां से उठा लो और वहां रख लो, ये काम तो मैं कर लेता, लेकिन ये जो उन्होंने मुझे कहा कि तुम कुरान पाक को एक जगह जमा करके लिख लो, ये तो मुझ पर बहुत गरा हुआ, इसलिए कि अल्लाह के नबी ने हुक्म ही नहीं दिया था। उसके बाद चलो ठीक है बैठे आप बाकायदा, तो लोग ला रहे हैं क्या कुरान पाक के वो नुस्खे। नुस्खा तो कहां था, कहीं चमड़ा है, कहीं पत्थर है, कहीं हड्डी है, उस पर लिख रहे हैं, वो ला रहे हैं। तो ठीक है ला के रख दो। नहीं, कहा कि अच्छा। एक साहब आए, फरमाया कि ठीक है ये तहरीर लिखवाई अल्लाह के नबी सुने। हाँ बिल्कुल। अच्छा गवाह कौन है, क्या दो गवाह ला तब हम कबूल करेंगे। तो दो गवाह आते थे तब उसको कबूल किया जाता था, रख लिया जाता था। हालांकि ज़ैद इब्न साबित खुद हाफिज है, वो तो अपने हाफिज से भी लिख सकती है। भाई अगर मुझे कोई कहेगा भाई सूरह यासीन लिख लो, है कि नहीं, तो मैं अभी कलम लिख के इंशाल्लाह तो लिख के दे दूंगा सूरह यासीन शरीफ। तो जो खुद हाफिज हो फिर उसके सामने तहरीर भी हो तो फिर मजीद गवाहों की जरूरत क्या है। गवाही इस बात की थी कि यह तहरीर खुद अल्लाह के नबी से लिखवाई है, आपने खुद घर जाकर नहीं लिखी है, आपके सामने ये वही तहरीर होनी चाहिए। तो इस पर गवाही तलब की जाती थी। तो इतना एहतमाम था कुरान पाक का, हदीस का कहीं एहतमाम ऐसा नहीं। तो मालूम यह हुआ कि कुरान पाक के लिख के निकले का इतना एहतमाम किया गया, वही रस्मुल खत आज तक भी है। यही वजह यह है कि कहीं अल्फाज जायद हैं, कहीं अल्फाज लिखे जाते हैं पढ़े नहीं जाते हैं, सलात को वाव लिखा जाता है हालांकि पढ़ा नहीं जाता, और किस किस तरह से क्या क्या रस्मुल खत की बहसें हैं, ये सारे का सारा महफूज रखा गया ताकि अल्लाह का कलाम बिल्कुल अलग थलग रहे, बिल्कुल अलग थलग रहे। तो एक आयत, एक जरा सा शोशा, बिल्कुल इसको बर्दाश्त करने की कोई गुंजाइश नहीं थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर लिखेंगे तो कौन सी खराबी है, अच्छी बात है ना। आप खत भी लिखते हैं बिस्मिल्लाह लिखते हैं, किताब बिस्मिल्लाह, तमाम सूरतों के शुरू में बिस्मिल्लाह है, सूरह बरात के शुरू में बिस्मिल्लाह ही नहीं। लिख ले कोई दुनिया का आदमी बिस्मिल्लाह नहीं लिख सकता, क्यों नहीं लिख सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसलिए नहीं लिख सकता कि रसूल पाक ने उस जमाने में उस वक्त सूरह बरात के शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं लिखवाई। आज तक जितने कुरान पाक छपते चले जा रहे हैं, चाहे हाथ से लिखो, चाहे आप कुछ भी लिखो, चाहे कंप्यूटर लिख दो, बिस्मिल्लाह के बगैर क्या, क्यों, इसलिए कि बिस्मिल्लाह आपने नहीं लिखवाया। अक्ल हैरान हो जाती है, 114 सूरतें हैं, हर सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाह है, यहां क्यों नहीं है। कहते हमें कुछ मालूम नहीं, अल्लाह के नबी से यहां सूरत नहीं लिखनी, नहीं लिख पाते। ऐसे ही जमा का सेगा होता है, जमा का सेगा आप यूं समझेंगे, मसलन कतबा कतबा कतबू, ये वाहिद का सेगा है कतबा, कतबा तस्निया का कतबू जमा का सेगा है, बाबा पेशबू, लेकिन आगे रस्मुल खत का अलिफ लिखना जरूरी है, रस्मुल खत का अलिफ लिखना, यानी पढ़ा नहीं जाता लिखा जाएगा,
लेकिन बहुत सारी जगहों पर कुरान पाक में जमा कैसे गया रस्मुल खत का लिफा गया नहीं है। क्यों? कहते हैं इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब हज़रत उस्मान गनी ने उसको रस्मुल खत जो उसका मुतय्यन किया वो वही जो नबी करीम ने हिदायत दी थी उसमें इन इन जगहों पर जाहिद अलिफ नहीं है। जाहिद अलिफ आज भी वो अलिफ नहीं, जाहिद अलिफ नहीं है। जाहिर सी बात इतनी बारीक है तो आवाम का कहां मालूम है। इक्रा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक, वहां भी बिस्म है और बिस्मिल्लाह भी बिस्म है, लेकिन आप कुरान शरीफ खोल के देख लीजिए बिस्मिल्लाह के लिखने का अंदाज अलग है और इक्रा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी का अंदाज अलग है। क्यों? बिस्मिल्लाह में बा के बाद अलिफ नहीं और इक्रा बिस्म रब्बिक में बा के बाद अलिफ है। बा के बाद आप खुद अंदाजा लगाइए कितना एहतमाम किया गया है कुरान पाक के लिखने का और महफूज रखने का। तो इसलिए अगर ईसाइयों से कहा जाए कि वही नुस्खा पेश कर लो जो नुस्खा नाजिल हुआ था ईसा अलैहिस्सलाम के पास, चलो ठीक है वो नुस्खा नहीं अपने हाथ का लिखा हुआ नुस्खा पेश कर लो, है ही नहीं कहीं दुनिया में। फिर क्या है वो जो आज इंजील के नाम से मशहूर है, उसमें कुछ अकवाल बाद के जमाने के लोगों ने नकल कर लिए हैं कि हमारे हजरत ने यह फरमाया, हमारे हजरत ने यह फरमाया, बस वो चंद चीजें लिखी हुई है उसमें और उसमें भी बाद के लोग आए उन्हें रद्दबदल कर लिया। शायद वो वाक्य मैंने आपको सुनाया था, तो अगर न सुनाया हो तो आप सुन लीजिए, बहुत अजीब वाक्य है। मामून रशीद हारून रशीद का बेटा है, हर साल उनके यहां फिकही सेमिनार होता था, उसमें उलमा को दावत दी जाती थी, उलमा तकरीरें करते थे और भी दूसरी चीजें अहादीस पेश करते थे उसकी शरूहत, उसमें इतनी इजाजत थी अगर कोई अहले किताब आना चाहे इजाजत है। उस वो जो सेमिनार होता था उसमें गैर मुस्लिम भी अगर कोई शिरकत करना चाहे आ जाएगा, और उस जमाने के गैर मुस्लिम, उस जमाने क्या है आज के जमाने के गैर मुस्लिम भी बहुत जबरदस्त जो है वो कुरान हदीस के माहिर होते हैं। माहिर इस एतबार से कि वो बाकायदा उनके क्लासें लगती हैं, और हजरत पीर साहब ने खुद लिखा है, मुझे ये पूरा याद नहीं किस जगह का वाक्य लिखा है, कहा वहां हैरान हो गए, वहां देखा कि वहां तो इतने इतने दाढ़ी वाले लोग हैं और बिल्कुल रोजा भी रख रहे हैं और तरावी भी पढ़ रहे हैं, वहां दर्स दिया जा रहा है। उसने कहा वाह वाह सुभान अल्लाह, जब ये उलमा तैयार हो जाएंगे तो क्या बहार आएगी। अब वो खुश है, कई दिन तक वहां रहा, उसको ये महसूस भी नहीं हुआ। बाद में उसको एक शख्स ने कहा का क्या देखा आपने, कहे आह बहार ये दुनिया, ये लिए मकलाइन पीड़ित। उसने कहा सुनो का क्या, कहे ये सब यहूदी है ये सब। उसने कहा अस्तगफिरुल्लाह ये सब यहूदी है। उसने कहा कि ये क्या फिर हो रहा है यहां, कहा ये ट्रेनिंग है। क्या है? कहा ट्रेनिंग किस चीज की, कहा ये यहां कुरान शरीफ पढ़ते हैं, अहादीस पढ़ते पढ़ाते हैं, फिकी मसाइल सीखते सिखाते हैं, नमाज पढ़ाना सिखाते हैं, हैं नमाज और पूरी चीज ये, और ये जाके फिर मुसलमानों में काम करते हैं। क्या करते हैं? मुसलमानों में काम करके मस्जिदों के खतीब बन जाते हैं और वाज पढ़ लेते हैं, बहुत जबरदस्त वाज है। उसी वाज के दौरान में ये ऐसी ऐसी बातें लोगों के जहनों में डाल देते हैं जिसकी वजह से उनके अकीदे खराब हो जाते हैं, इस्लाम पर उनका एतमाद उठ जाता है, और फिर ये इधर से तो खूब ये तकरीर वगैरह करेंगे, उधर से ये बोतल भी पिएंगे क्या क्या, तो लोग उलमा से बदन हो जाएंगे। यही सिलसिला चलाया था उन्होंने रूस में। रूस में क्या हुआ था, सारा आवाम उलमा से बदन हो गया था, कहते कि है यम चोतना असल वाज पढ़न खुचा असम पद बहुत लुचावन, असल में वो यहूदी थे, वो वाज भी पढ़ते थे और वहां जाके वो पता नहीं क्या क्या करते थे। आप लोगों को क्या मालूम है ये यहूदी है और वो अच्छा आलिम है। तो उस सैलाब में उन्होंने सारे उलमा को क्या कर लिया, है इनके शहरी मौलवी थी आसन ये मनवशी चिट्ठी है, तो ये चाल उन्हें चलाई थी। तो इस तरह से वो कम नहीं है, वो बाकायदा उसका दर्ज दिया जाता है। आपको ताज्जुब हो जाएगा अहादीस के ऊपर जो सबसे जबरदस्त काम किया है वो एक यहूदी है। क्या जी? उसने वो कंप्यूटर के अंदर वो जमा किया है तमाम हदीस की किताबों को, हर फिर तहजी के एतबार से अहादीस को छांट छांट के अलग कर लिया है यहूदी। अरबी डिक्शनरी एक बेहतरीन लिखी है, वो ईसाई है, वो डिक्शनरी मेरे पास भी है। तो ये लोग इस तरह से काम करते हैं। तो मामून रशीद के पास दरबार में एक यहूदी आया और बहुत जबरदस्त तकरीर कर इस्लाम के ऊपर, मामून रशीद भी मुतासिर हो गया, उसको मालूम था ये अहली किताब है, दावत भी थी वगैरह, तो उन्होंने उसको इस्लाम की दावत दे दी। मामून रशीद ने कहा कि आपको तो समझाने की जरूरत नहीं है, आप सब जानते हैं और ऐसा इल्म आपको है, तो आप इस्लाम कबूल कर लीजिए।
उसने कहा अस्तग़फ़िरुल्लाह, मैं इस्लाम कबूल कर लूं, ऐसा नहीं हो सकता। कहा क्यों? कहा नहीं, अब अपना मसलक है, अपना मजहब है, चलो ठीक है। एक साल के बाद फिर वही सेमिनार हुआ, वो जो यहूदी था वो जो आया उसने फिर एक तकरीर कर ली इस्लाम के, और उस वक्त उसने इजहार किया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, मैंने इस्लाम कबूल, कई महीने हो गए थे। तो मामून रशीद को बड़ा ताज्जुब हुआ, उन्होंने उसे पूछा, बाद में जब वो मजलिस खत्म हुई और बहुत ही एहतराम इसको किया, अब तो ज्यादा ही एहतराम करना था, आलिम तो है ही है, अब तो मुसलमान भी हो गया, अगर चिफ शरी एतबार से उन लोगों को आलिम नहीं कहा जाता, आलिम जी क्यों लिखा है कि असल में इल्म एक नूर है, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत दिल में डाल देते हैं, इसलिए जो यहूदी नसारा होगा उसको तो वैसे तो और फिर आम में तो आलिम कहेंगे, बड़ा आलिम है, लेकिन हकीकत में लिखा वो आलिम नहीं है, आलिम तो वो होता है अल्लाह तबारक ताला जिसके दिल में नूर डाल देते हैं, किसके डालते हैं, इल्म का नूर उसके दिल में डाल दिया जाता है। तो बहरहाल लेकिन जाहिरी एतबार से तो उनको भी उलमा कहते हैं। उसने कहा कि मैंने तो आपको गुज़श्ता साल दावत दी थी इस्लाम कबूल करने की, आपने इस्लाम कबूल नहीं किया, तो अब फिर कैसे कबूल किया? और आप आवाम तो फिर भी मान लेते हैं, लेकिन जो जानने वाला होगा तो बड़ा हठधर्म होता है, बड़ा मजबूत होता है। तो उसने कहा कि असल में वजह यह है कि जब आपने मुझे दावत दे दी तो मैंने सोचा कि मैं जरा देख लूं, मजाहिब तो है, इस्लाम भी है, तौरात भी है, इंजील है, कुरान पाक भी है, मैं देख लूं इनमें सच्ची किताब कौन सी है। तो मैंने तीन तीन नुस्खे लिख लिए, खुद कातिब था, तौरात के तीन नुस्खे, इंजील के तीन नुस्खे, और जो है वो कुरान पाक के तीन नुस्खे मैंने लिख दिए। तौरात सामने रख ली, कुछ तौरात की बातें लिख ली, कुछ अपनी बातें लिख दी, कुरान पाक सामने रख लिया, कुछ कुरान पाक की आयतें लिख दी, कुछ अपनी आयतें लिख दी, अरबी में लिख दी। फिर उसके बाद मैं यहूदियों के पास गया और मैंने उनसे कहा कि भाई मैं तो तौरात लेकर आया हूं और बहुत बेहतरीन रसूल खत है, आला दर्जे का कागज है, इसको कबूल कर लीजिए। तो यहूदी के जो राहिब थे उन्होंने उसको कबूल कर लिया, बोसा दे दिया, आंखों से लगाया, बड़ा मेरा एहतराम किया, कुछ देख भी लिया, कुछ औराक पढ़ भी लिए और एहतराम के साथ ताक पे रख दिया, कबूल कर लिया और कुछ हदाया वगैरह मुझे दे दिए। उसके बाद मैं गिरजाघर गया, वहां जो वो थे उनके वो बड़े पोप, उनसे भी मैंने यही मामला किया, उन्होंने भी देख लिया इंजील को, बड़ी तारीफें की, बहुत जबरदस्त रस्मुल खत है, बहुत बेहतरीन लिखा हुआ है, जजाकल्ला, कुछ हदाया वगैरह भी दे दिए, किताब रख ली। उसके बाद मैं कुरान शरीफ लेकर गया मस्जिद के इमाम के पास, किसके पास, मैंने उससे कहा कि इमाम साहब मैंने कुरान पाक लिखा अपने हाथ से और बड़ी मेहनत मैंने की है, मैं चाहता हूं कि ये इस मस्जिद में रहे, लोग आएंगे तिलावत करते रहेंगे। उसने कहा बहुत अच्छा, उसने कुरान शरीफ ले लिया और रस्मुल खत तो बहुत बेहतरीन है, कागज भी आला दर्जे का। तो उसने बीच में से यूं जो खोला पढ़ना शुरू कर दिया, पढ़ना शुरू कर दिया, जैसे इत्तेफाकन कोई भी सूरत निकल आई, और वो हाफिज था, आलिम भी था, इमामत कर रहा था। उसने जब देख लिया भैया अलल की तला तकलूद फी दीन को ला तकुल, आगे जो पढ़ लेता आगे तो आए तो नहीं मिल रही, उसने कहा यार ये क्या मसला है। दूसरी जगह खोला सूरह यासीन में देख लिया, आगे तो आए तो नहीं मिल रही, तो कुछ अपनी अपना अपनी बातें हैं। उसने कहा यार ये किसने लिखा है? उसने कहा ये तो मैंने लिखा है। कहा ये तो गलत है। कहा क्यों? कहा देख लो ये आयत तो कुरान पाक नहीं, ये कहां से लिखा आपने? तो पांच दस जगह निकाल के उसको देखा कि तुम अपने पास रख लो, क्या कर लो। तो उसने मुझे वापस कर दिया वो। फिर मैं उसके बाद एक और मौलाना के पास गया, बहुत एहतराम मैंने उन्होंने मेरा किया, तो यही सूरह चाल उनके पास भी आ गई, तो उन्होंने भी दो चार जगह से खोल लिया और जाके देख लिया। तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो कुछ बदलाव लग रहा है, क्या लग रहा है? तो उसने दो चार सफे पढ़ने के बाद मुझे वापस कर दिया, कहने के भाई हमारे पास कुरान पाक है, ये तो बदला हुआ है, ये ले लो, ये तो फितना खड़ा हो जाएगा, ये क्या लाया, ये तो ठीक नहीं है। उन्होंने भी वापस कर दिया। कहा मैं तकरीबन 10 या 12 उलमा के पास गए। कितने के पास? कोई मदरसे में था पढ़ा रहा था, कोई मस्जिद में था, जिसके पास मैं गया तो सबों ने पहले तारीफें की, भाई बहुत बेहतरीन कागज है। आखिर में जब हर शख्स जो जाए नई किताब आएगी तो बीच में तो देखता ही ना आदमी, नई किताब आ गई जरा देख लेता है और क्या है, कैसा रस्मुल खत है। कहा जिस जिसके पास मैं गया सबों ने वापस कर दिया, सबों ने, उन्होंने कहा भाई ये तो कुरान पाक है नहीं, तो बदला हुआ कुरान पाक हमारे पास तो है, वापस कर दिया। तो मैं मजबूर हो गया ये बात मानने के लिए कि फकत एक किताब रह गई है, वो है कुरान पाक, जो बदली हुई नहीं है। कहा बस इस वजह से मैं मुसलमान हुआ हूं, बाकी और किसी चीज की वजह से मैं मुसलमान नहीं हुआ। तो इसलिए यह फरमाया
कि ये जो तौरात अल्लाह ताला ने इंजील ईसा अलैहिस्सलाम को दे दी, फरमाया कि ये तौरात की तस्दीक कर रही है, खुद ईसा अलैहिस्सलाम उसकी तस्दीक कर लेते हैं। तो हमारे लिए अकीदा यही है, जो असल तौरात असल इंजील थी वो कायनात में कहीं है ही नहीं, ये तो बाद में किन बुजुर्गों ने कुछ बातें लिख दी हैं जो उनके जहन में था, इसलिए किसी ने कुछ लंबा लिख दिया, किसी ने कुछ मुख्तसर लिख दिया, किसी ने कुछ लिख दिया। अल्लाह की किताब उसको कह नहीं सकेंगे, अलबत्त जो किताबें अल्लाह ने भेजी थी वो दुनिया में तो है नहीं, हमारा तो उन पर क्या है, ईमान है। सिर्फ तौरात इंजिली की क्या बात है, आमंत बिल्लाह व मलाइकती व कुतुबिही, कुतुब जो है ये किताब की जमा है, किताब मैंने एक किताब, इसकी जमा अरबी में आती है कुतुब, इसलिए कहते किताब खाना नहीं कहते कुतुब खाना, क्या तो कुतुब जमा कैसे गा है। इसलिए जब मुसलमान ईमान कबूल कर लेता है तो उसमें यह भी आता है आमंत बिल्लाई व मलाइकती व कुतुबी, तमाम आसमानी किताबों को मैं मानता हूं, तो उसमें तौरात भी आ गई, इंजील भी आ गई, ज़बूर भी आ गई और जितनी भी किताबें थी, लेकिन वो किताबें जो अल्लाह ने नाजिल फरमाई थी। वह हुदा व मौइज़ा लिल्मुत्तकीन, और इस किताब में हिदायत है और नसीहत है मुत्तकीन और परहेजगार के लिए। वलयहकुम अहलुल इंजील बिमा अंज़लल्लाहु फीह, अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं अहले इंजील के जिम्मे लाजिम है कि वो लोगों के दरमियान फैसला करे इंजील के मुताबिक, बिमा अंज़लल्लाहु फीह, जो कुछ अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया इस इंजील में इसी के मुताबिक लोगों के दरमियान क्या कर लें, फैसला कर लें और इसी के मुताबिक उनको चलाएं। वमन लम याकुम बिमा अंज़लल्लाह, और जो आदमी अल्लाह के नाजिल किए हुए आकाम के मुताबिक फैसला नहीं करेगा, फौलाएकुम फासिकून, फरमाते तो फासिक हैं, ये तो फासिक किससे कहते, फासिक कहते नाफरमान को, किसको जी, इसीलिए खिलाफ में सुन्नत जो जिंदगी गुजारता है उसको भी शरी इस तरह में फासिक कहते हैं। असल में फसक का यफसुक के माने आते हैं निकल जाना, क्या शरीयत के हदूद से निकल गया, ये कुरान पाक में भी फसक कान अमर रब्बी, अल्लाह के हुक्म से वो निकल गया, इसलिए उनको फासिक कहते हैं। ये फरमाया जो उसके मुताबिक फैसला नहीं करेगा वो फासिक है। अब अल्लाह तबारक ताला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जो होते हैं। देखिए पहले तौरात का तज़किरा आया, इंजील का तज़किरा, अब कुरान पाक का तज़किरा। वअंज़लना इलैकल किताब बिल हक मुसद्दिकन लिमा बैन यदै, वअंज़लना इलैकल किताब, और बेशक हमने नाजिल की आपकी तरफ या रसूल अल्लाह ये किताब, अल किताब से मुराद यहां कुरान पाक, बिल हक सच्चाई के साथ, किसके साथ, सच्ची किताब है ये, और ये किताब क्या है, मुसद्दिकन लिमा बैन यदैही मिनल किताब, कि ये किताब तस्दीक करती है उन तमाम किताबों की जो किताबें इससे पहले नाजिल हो चुकी है। मालूम है कि कुरान पाक ने किसी किताब की तकजीब नहीं की बल्कि तस्दीक की उनकी। व मुहैमिन अलैहि, ये बहुत जुमला है, ये जहन में रखना है कि अल्लाह ताला ने क्या सिफत बयान फरमाया कुरान पाक की। फरमाया कि ये कुरान पाक जो हमने आप पर नाजिल फरमाया ये उन तमाम किताबों की तस्दीक करता है, तमाम किताबों की, अल किताब लाया, अल किताब से मुराद है जुमला किताबें। मालूम यह हुआ कि तमाम आसमानी किताबें जो थी उनके असूल एक जैसे थे, उनके असूल और एक दूसरे की मुखालफत नहीं थी, अलबत्ता जज़्वे अहकाम में फर्क था। वह मुहैमिन अलैही, और ये कुरान पाक उन तमाम आसमानी किताबों की महाफिज है, क्या है, उन तमाम आसमानी किताबों के उलूम की हिफाजत करती है ये किताब। अगर कोई कहेगा अमा क्या ऐसे लिखे तौरात, वल्लाहु आलम इंजील में क्या होगा लिखा हुआ, जबूर में क्या लिखा होगा, सोचने की जरूरत नहीं है। जितनी किताबें अल्लाह ताला ने आसमान से नाजिल फरमाई जितनी किताबें हैं सब उलूम कुरान पाक में है, क्या है जी, एक चीज भी खारिज नहीं है। अगर कोई यह सोचना चाहे तौरात में क्या होगा, कहते वही होगा जो कुरान पाक में है, इसलिए कि ये मुहैमिन अलैहि ये मुहाफिज है उन तमाम किताबों की। मुहाफिज का लफ्ज बताया, इसका मतलब तो यह है कि ए यहूद नसारा, तुम्हें जिस किताब के ऊपर यह है कि ये खुला अल्लाह की किताब है, हकीकतन ये किताब नहीं है, ये तो तुम्हारे लोगों ने बदल दी है, असल मुहाफिज उन मजामीन की ये कुरान पाक है, क्या है, ये किताब हिफाजत कर रही है उन तमाम मजामीन की, तमाम अकायद की, तुम्हारा अकीदा ही बदला हुआ है, तो मालूम यही कुरान पाक ने तमाम अकीदों की हिफाजत की है और तमाम अखलाकियत की हिफाजत की है, तमाम मसाइल को घेरे में ले लिया है, और यही राज लिखा है इस उम्मत के अफजल होने की।
का क्यों? का असल में हर अमल के ऊपर एक नूर है। क्या है? हर अमल के ऊपर एक नूर है। आदमी के बदन से जितने भी अमल निकलते हैं अनवारत की बारिशें हैं। और फरमाया कि सबसे ज्यादा तफसीलात इस्लाम में है, इतनी तफसीलात और कहीं नहीं। नमाज के फराइज अलग, वाजबात अलग, सुन्नत अलग, मुस्तबात अलग, मकरूहात अलग। अल्लाह अकबर। सिर्फ नमाज ही में नहीं, हज, उस एतिकाफ, कुर्बानी, हर हर चीज। अल्लाह, इतनी तफसीलात। अल्लाह अकबर। फरमाया कि जितने जुजियात इस्लाम में हैं हर हर जुज के ऊपर अनवारात हैं। क्या हैं? अनवारात। इसलिए जाहिर सी बात है, जो इस्लाम पर अमल कर लेगा ऐसे अनवारात की बारिश उस पर होगी कि न पहले जमाने के यहूद के राहिबों के ऊपर जो उनके उलमा और सुलह थे, चाहे कितने इबादत गुजार थे, उतने अनवारात की बारिश उन पर हो ही नहीं सकती जितने अनवारात की बारिश मुसलमान के ऊपर हो सकती है। और उसके वजूहत यह है कि वहां तो ज्यादा तफसीलात तो नहीं थी, चंद अहकामात थे, उस पर अमल कर लेते थे, बात खत्म हो जाती थी। अगर जो उनकी उम्र बहुत लंबी थी, मुजादात भी करते थे। क्यों? हर अमल का एक नूर अलग अलग है। नमाज है, अलग नूर है इसका। जकात है, रोजा है, कुर्बानी है, एहतिकाफ है, फिर वजू है, फिर मिसवाक है, फिर मुस्तहबात है, फिर आमाल है। हर अमल के अनवारा तो बरकत अलग, और खिलाफ करेंगे तो जुल्मत आएगी। वो वाक्य आपके जहन में होगा, हजरत मुजद्दिद अल-पिसानी अलैहि रहमतुल्लाह ने अपना वाक्य खुद लिखा है। बैतुल खुला में दाखिल हुए, बाहर निकले, देखा जुल्मत आ गई है, फौरन घबरा गए। तो जरा सा मुराकबा किया कि या अल्लाह, मैंने कौन सा गुनाह किया, मेरे दिल में जुल्मत क्यों आई? गुनाह तो किया नहीं था। तो हजरत फरमाते हैं, फौरन मेरे दिल में इल्हाम आ गया कि गुनाह तो नहीं किया आपने जानबूझकर, अलबत्ता आपने बैतुल खला में दाया पांव दाखिल किया है, यह उसकी जुल्मत है। इसलिए कि बाया पांव दाखिल कर लेते तो उसके अनवारात आ जाते कि तरीका है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। चूंकि भूले से हुआ इसलिए जुल्मत तो बहरहाल आ ही जाएगी। भाई भूले से अगर आदमी कोई गिर जाएगा तो चोट लगेगी नहीं लगेगी? भूले से अगर आदमी के हाथ से पानी का गिलास गिर जाए तो पानी तो गिरना ही गिर ही जाएगा। भूले से कर लो, जानबूझकर कर लो, जानबूझकर कर ले तो मुजरिम है। भूले से कर लेगा अगर जुर्म नहीं है तो, लेकिन नुकसान तो फिर भी है। तो फरमाया कि उसका नुकसान है। तो हजरत ने बहुत तौबा इस्तगफार कर ली। मुमकिन है मुरीदीन की इस्लाह के लिए और किस किस चीज के लिए अल्लाह ने ऐसा कर लिया हो, तो खुद अंदाजा लगाइए कि जरा सी कोताही सुन्नत के खिलाफ फौरन जुल्मत आ गई। इसीलिए लिखा है कि जब सुन्नत पर आदमी अमल कर लेता तो अनवारात आते हैं, अनवारात। और अगर इरादा भी दखल हो उसमें, इरादे का भी दखल, तो अनवारात की ज्यादती होती है। अगर वैसे ही गफलत में खिलाफ सुन्नत किया, बाएं हाथ से खाने लगा, किसी ने कहा है खोड़े अच्छे ख्यावन, तो खोड़ अच्छा बनू भी बनू खुदा ही नहीं, तो खोड़े अच्छे नहीं ख्यावन के दक्षिणा खे। अगर तुम कचिल कर थोड़ा हरदर्मी लोजन तो इस हरदर्मी की जुलमत अलग आएगी। अच्छा, यह है एक तो खिलाफ सुन्नत और उसके ऊपर दलाइल दे रहा है तू, तो जबरदस्त जुलमत आएगी। अब सवाल यह कि हम लोग भी तो खिलाफ सुन्नत जिंदगी गुजारते हैं, बाज चीजों में सुन्नतें अपनाते हैं, बाज चीजों में छोड़ देते हैं, तो हम लोगों को जुल्मत क्यों महसूस नहीं होती है? जाहिर सी बात है, हम लोगों को जुल्मत महसूस नहीं होती। तो क्यों नहीं होती? कहते हैं जिसका कल्ब साफ हो चुका हो, आईना बन चुका हो, उसको महसूस होगा, हर एक को महसूस नहीं होगा। और इसकी हिस्सी मिसाल है, जब आप गर्म पानी से गुसल करेंगे ना उसमें बाथरूम में, तो वहां से खासतौर से सर्दी के मौके पर भाप उठता है, तो जाहिर सी बात है वो तो पूरे कमरे में छा जाता है। लेकिन दीवारों को देखो कोई असर नहीं, कपड़ों को देखो कोई असर नहीं, आईना की नजर डाल दो आईना, तो वहां देखोगे तो बस वो तो ऊपर से भर चुका है, शीशुन वहां आप देखेंगे कुछ भी नजर नहीं आएगा। क्यों? ये भाप उसके ऊपर जमा हो जाता है, अब उसको पहले साफ करना पड़ेगा। हालांकि ये सिर्फ उस पर नहीं है, तो पूरे कमरे में छा गया था, लेकिन बाकी चीजों के अंदर इतनी सफाई नहीं है, और उन्होंने तो जज्ब कर लिया, वहां है या ना है एक ही बात है, लेकिन ये शीशा है, उसने कहा मैं तो कबूल नहीं कर सकता, मैं तो कबूल। ऐसे ही जो कुलूब साफ होते हैं, जब उनसे गलती होती है तो फौरन उसको महसूस हो जाता है कि मेरे दिल में ये फर्क आ गया, इतनी जुलमत आ गई। तो कुरान पाक की एक सिफत फरमाई, वह मुहैमिन अलैहि, कुरान पाक क्या ये मुहाफिज है, निगरान है, मुहाफिज है और निगरान है, मुहाफिज है, अलैहि उन तमाम किताबों पर जो किताबें इससे पहले नाजिल हो चुकी हैं।
मुहैमिन मुहैमिन इसके कई एक माने आए हैं। अल्लाह तबारक ताला की सिफत है ये। आप पढ़ते या मुहैमिन या उसमें भी आता है अल मलिकुल कुद्दूस सलाम अल मुहैमिन। मुहैमिन इमरान है मुहाफिज, तो कुरान पाक मुहाफिज है, निगाहबानी करने वाला है, हिफाजत करने वाला है। मालूम यह हुआ कि सब अगली किताबों के लिए म्यार सियात सदाकत कुरान पाक है। और इसका एक तर्जमा लिखा है मोहिन का हाकिम, क्या कुरान पाक तो हाकिम है। एक लिखा है अमीन, क्या लिखा है कुरान पाक तो अमीन है तमाम उन किताबों का। एक लिखा शहीद, क्या लिखा है काबिल एतमाद। ये सारी चीजें मोहिमिन की लिखी है वह मोहिमिन अलई। और ये कुरान पाक तमाम आसमानी किताबों की मुहाफिज है। फाकुम बैनहुम मिमा अंजलल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फैसला कर लीजिए यहूद नसारा के दरमियान, मिमा अंजलल्लाह जो अल्लाह ने नाजिल फरमाया। इसके दो माने हैं, एक मतलब तो यह है कि तौरात के मुताबिक ही फैसला कर लीजिए क्योंकि वो भी अल्लाह की नाजिल करते किताब है, और या ये मतलब यह कि कुरान पाक भी अल्लाह ने नाजिल फरमाया इसी के मुताबिक यहूद नसारा के दरमियान फैसला कर लीजिए अगर वो आपकी खिदमत में फैसला लेकर आए। वला तत्तबि अहवाहुम, आप उनकी ख्वाहिश के मुताबिक हरगिज फैसला न करें। अम्मा जाअका मिनल हक, चूंकि हक आपके पास आ चुका है, हक को छोड़कर इससे अलायदा आप उनकी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला न करें। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है यहूदियों की एक जमात आई थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहने लगे कि हजरत हमारा एक मुकदमा है मुसलमानों के साथ, अगर आप हमारे हक में फैसला करेंगे सारे के सारे मुसलमान हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? आप हमारे हक में फैसला कर लीजिए मुसलमान हो जाएंगे। उस पर आयतें नाजिल हुई कि ये तो खबीस हैं, क्या है ये आपसे फैसला करवाना चाहते हैं अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक, आप हरगिज इनकी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला न फरमाएं। ये इस्लाम कबूल करे न करे वो तो अलग मसला है, न करें कबूल इनकी कोई जरूरत नहीं है, कबूल कर लें तो अपने लिए। इसलिए फरमाया कि वला तत्तबि अहवाहुम, आप इनकी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला बिल्कुल न कीजिए। अम्मा जाअकुम हक, और सच्चाई से अलग होकर। लिकुल्लिन जालना मिनकुम शरअतन व मिनहाजा, हमने हर कौम के लिए एक खास शरीयत और एक रास्ता बना के रखा है, मुतय्यन किया है। बोलो शाह अल्लाह लजअलकुम उम्मतन वाहिदा, अगर अल्लाह तबारक तआला चाहते तुम सबों को एक ही उम्मत बनाते। वलाकिन लियब्लुवकुम फीमा आताकुम, लेकिन अल्लाह तबारक तआला तुम्हें आजमाना चाहते हैं उन तमाम चीजों में जो अल्लाह ने तुमको अता फरमाया है, जो अल्लाह तुमको दे रहा है। फस्तबिकुल खैरात, लोगों नेक काम में आगे लपको और दौड़ो। इलल्लाहि मरजिउकुम, तुम सबों को अल्लाह के पास ही आना है जमीयन इकट्ठे होकर। फयुनब्बिउकुम, वह तुमको बता देगा वहां बिमा कुंतुम भी तख्तलिफून, उन तमाम चीजों के बारे में जिनमें तुम इख्तलाफ करते थे। अब इस आयत का मतलब क्या है? इसमें बहुत सारी चीजें आएंगी। इसमें शरीयत का लफ्ज आया, मिनहाज का लफ्ज आया, अगर अल्लाह चाहे तो तुमको एक ही उम्मत बनाते, एक उम्मत क्यों नहीं बनाया, तुम्हें आजमाना था, वो आजमाइश किस चीज में करना है, और फस्तबिकुल खैरात, दौड़ो नेकियों में। खैरात से क्या मुराद ये है, इसकी इंशाल्लाह तशरीह आगे आ जाएगी, उस वक्त ये आयत वाज़ह हो जाएगी।